हाय फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल दीज ब्यूटी हैक्स। आज के वीडियो में हम अनबॉक्सिंग करने वाले हैं शुगर बॉक्स की बोहेमियन एडिशन की। शुगर बॉक्स के हर मंथ तरह तरह के एडिशन आते हैं जिनमें हमें कम प्राइस में बहुत सारे अच्छे अच्छे प्रोडक्ट्स मिलते हैं। अगर आप भी ये बॉक्स लेना चाहें तो इनकी वेबसाइट पे जा सकते हैं जो कि है www.sugarbox.in, या फिर इनके FB पेज या इंस्टाग्राम पेज पे आप जा सकते हैं। तो देखते हैं हमें इस बॉक्स में क्या क्या मिला है। तो फर्स्ट प्रोडक्ट है ये ड्रीम कैचर जो कि रेड कलर में है। नेक्स्ट मुझे मिली है ये चॉकलेट। इसके बाद मुझे मिला है एक टेम्पररी टैटू। इसके बाद मुझे मिला है एक रिंग का सेट जिसमें 6 रिंग्स हमें मिली हैं। सारी काफ़ी सुंदर हैं, क्वालिटी भी इनकी अच्छी है। इसके बाद मुझे मिला है एक हेयर पैक जो कि बहुत सारे नेचुरल इंग्रेडिएंट्स से बना हुआ है। आपको इसका हेयर पैक बनाना है दही मिलाकर, और इसमें हाफ बनाना ऑयल मिलाकर, और फिर आपको स्कैल्प पे लगाना है। फिर 1 घंटे बाद हेयर वॉश करना है। इसके बहुत सारे बेनिफिट्स लिखे हुए हैं। डैमेज हेयर को रिपेयर करता है, स्प्लिट एंड को कंट्रोल करता है, हेयर ग्रोथ, और भी बहुत सारे इसके बेनिफिट्स हैं, और नेचुरल इंग्रेडिएंट से ये बना है। इसके बाद मुझे मिली है एक क्यूट सी छोटी सी डायरी। नेक्स्ट मुझे मिला है एक shrug फ्लावर जिस पे फ्लावर प्रिंट है। एट लास्ट मुझे मिला है एक बैग, स्लिंग बैग। इसमें 3 पॉकेट हैं, एक आगे है और 2 इस तरह से। सो आई होप आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। मुझे कमेंट बॉक्स में बताना आपको कौन सा प्रोडक्ट सबसे अच्छा लगा, ये भी बताना। अगर आपको पसंद आया हो तो आप ये बॉक्स ले सकते हैं। इसकी सारी डिटेल्स आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। सो बाय बाय, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।